तो भाई लोग ये अपनी ड्यूक 250 है, ठीक है। और इसका मैं जो साउंड है, ठीक है, एग्जॉस्ट का, वो मैं आपको सुनाता हूँ, तो वीडियो लास्ट तक देखना। देखो कितनी ज़्यादा लाउड है ये। तो स्टार्ट करते 1 2 3। तो भाई लोग कमेंट सेक्शन में बताओ कि कैसा लगा आपको साउंड।